हेलो दोस्तों, किस आप मैं किसी ब्लॉग अच्छे हूँ दोस्तों। आप देख रहे हैं करंट का फंडा। दोस्तों आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ एक आईएफबी की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन। ठीक है, 2021 मॉडल है और कस्टमर ने बताया कि ये वाइब्रेशन कर रही है, बहुत ज़्यादा साउंड भी करती है, बहुत ज़्यादा हिलती है। तो इस वीडियो के अंदर बहुत ही मतलब एक अच्छी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। जो कस्टमर जो है नई मशीन लाते हैं और खुद इंस्टॉल करते हैं, तो उनको मैं ये जानकारी देने वाला हूँ कि ऐसे आप इंस्टॉल ना करें, क्योंकि इसके अंदर एक मतलब कुछ ऐसा होता है कि ये हमारी जो मशीन है ख़राब हो जाती है अगर आप इसको टेक्नीशियन से इंस्टॉल ना करें। कुछ मेरे भाई लोकल में टेक्नीशियन रहते हैं तो उनको जानकारी नहीं होती, जैसे कि बिजली फिटिंग का काम करते हैं और ऐसे काम करते हैं, तो उनको इस चीज़ के बारे में कोई जानकारी नहीं। देखिए मशीन चल रही है और किस तरह से ये हिल रही है, आपको आवाज़ भी आ रही होगी। तो ये प्रॉब्लम क्यों है और किस वजह से है? तो मशीन बिल्कुल हमारी ओके है, लेकिन फिर भी हमारी मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है। तो मैं एक बार फिर से आपको दिखाऊंगा चलाने के बाद, ठीक है। और बैलेंस बिल्कुल कस्टमर ने सही रखा है, लेकिन मशीन इतनी हिलती है कि जिस जगह इसको रखते हैं, ठीक है। अभी मैं कवर उतारता हूँ फिर आपको बताऊंगा, ठीक है। और उसके बाद मैं फिर आपको चला करके भी दिखाता हूँ। हमने मशीन को कर दिया है, मैं आपको पहले बता दूं कि इसको चला करके दिखा दूं, ठीक है। और ये देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से ये आवाज़ कर रही है। ये देखिए किस तरह से ये मशीन आवाज़ कर रही है, ठीक है। अब मैं इसको आपको दिखा दूँ कि हमारी मशीन बिल्कुल ओके हो चुकी है। ये देखिए अभी ये जो है बिल्कुल परफेक्ट चल रही है, ठीक है। ना ही मशीन हिल रही है, ठीक है। बिल्कुल बेहतरीन तरीके से चल रही है। तो ये क्या वजह होती है और क्यों ये हिल रही थी, वो मैं आपको बताने वाला हूँ, जबकि इसका बैलेंस बिल्कुल सही था अपनी जगह पे, ठीक है। इसको लेवल करने के लिए जो टैंक होता है इसके अंदर का, उसको सपोर्ट करने के लिए तो ये पत्थर होते हैं इसके अंदर लगे हुए, जिसको बैलेंस करके रखते हैं, ठीक है, पत्थर। तो देखिए हमारी मशीन चल रही है, बिल्कुल ओके चल रही है, परफेक्ट चल रही है, बहुत अच्छे से। और अब मैं आपको बताऊंगा कि इस मशीन के अंदर प्रॉब्लम क्या थी और किस वजह से हमारी मशीन जो है वो बहुत ज़्यादा हिल रही थी, ठीक है दोस्तों मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर भी करें। मेरे चैनल पर सभी तरह की वीडियो आपको मिलती रहेंगी, जैसे एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, डिशवॉशर, माइक्रोवेव और ऑल इलेक्ट्रॉनिक आइटम पर मैं वीडियो बनाते रहता हूँ। तो चलिए वीडियो में बने रहिए, ठीक है। और अब मैं आपको बताता हूँ कि मशीन के अंदर प्रॉब्लम क्या थी, ठीक है। और ये मैंने मशीन को कर दिया है, ठीक है। एक बार फिर से मैंने आपको दिखाया है, ठीक है। और अभी मैं आपको इसको दिखाऊंगा कि इस मशीन के अंदर प्रॉब्लम क्या है, ठीक है, किस वजह से ये हिल रही थी। ये देखिए हमारी जब नई मशीन आती है तो इसके अंदर एक सपोर्ट लगी रहती है, ठीक है। फिक्सिंग वही रखती है, हमारा जो टैंक होता है ये फिक्सिंग रहता है, ठीक है। इसको फिक्सिंग कर दिया जाता है, जिसकी वजह से हमारा टैंक मशीन आने में कस्टमर के घर तक, जहाँ से मशीन आती है तो वहाँ से ही इसको फिट कर करके लगा दिया जाता है, ताकि इसका जो टैंक है वो बॉडी में ना लगे, ठीक है। शॉकर पे रहती है ये, और शॉकर पे रहकर ही हमारी मशीन जो है चलती है, ठीक है। तो ये जो सपोर्ट लगाई हुई है, ये सपोर्ट हमें मतलब जो आपको दिखाई दे रही होगी, ये हटानी पड़ेगी, तब हमारी मशीन जो है वो सही से वर्क कर पाएगी। टैंक को बैलेंस करने के लिए हमारा जो मशीन के ऊपर आपको पत्थर भी दिख रहा होगा, ठीक है, वो होता है। तो देखिए मैं इनको सपोर्ट को हटा देता हूँ, ठीक है। और सपोर्ट को हटाने के बाद आपको मैंने मशीन तो चेक करा दी है, क्योंकि मैंने शॉट जो है वो एक पहले ले लिया था, तो अभी मैं बाद में भी आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो क्योंकि इस वजह से हमारी मशीन जो है वो सही से नहीं चल रही थी, अनबैलेंस चल रही थी, ठीक है। और मशीन बहुत ज़्यादा हिल रही थी, अपनी जगह से दूसरी जगह पे भाग जाती थी जैसे ही वो स्पिन में आती थी, ठीक है दोस्तों। अगर हम ये सपोर्ट नहीं हटाएंगे तो हमारी मशीन का टैंक भी फट सकता है, ठीक है, क्योंकि जब उसके अंदर लोड रहेगा और वो जो है सही से चलेगी तो वर्किंग में आएगी, तो बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन करेगी, साउंड करेगी, टैंक फटने का डर रहता है, ठीक है। देखिए हमारी मशीन बिल्कुल ओके हो चुकी है सपोर्ट हटाने के बाद। अब बिल्कुल मशीन ओके चल रही है, परफेक्ट चल रही है, ठीक है। और
आप देख रहे होंगे, ठीक है, जबकि बैलेंस बिल्कुल इसका सही है, ठीक है। अच्छा, जब आप मशीन लेके आएँ तो चौकी ओरिजिनल रखें अपने पास, ठीक है। हैवी चौकी रखें, ये लोकल चौकी है इसके अंदर, लेकिन कस्टमर ने यही लगवाई है तो यही लगा दी है, ठीक है। और हमारी मशीन बिल्कुल ओके हो चुकी है, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, कैसी जानकारी लगी और किस चीज़ पर आपको वीडियो चाहिए, तो मैं उस चीज़ पर ही वीडियो बना दूँगा, ठीक है दोस्तों। देखिए हमारी मशीन बिल्कुल ओके चल रही है और स्पीड भी आप देख सकते हैं, जबकि हमारी मशीन बिल्कुल भी नहीं हिल रही है, 1% भी नहीं हिल रही है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, ठीक है दोस्तों। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दो।